अस्सलाम वालेकुम। सो है वी आर बैक। सो आज की जो हमारी वीडियो है उसको शुरू करने से पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। वेरी थैंकफुल टू यू अबाउट द विक्ट्री वीडियो, जो आपने इतना लव एंड सपोर्ट किया। सो इंशाल्लाह आज की जो हमारी वीडियो है होपफुली वो भी एक फंटास्टिक है और एक अच्छे लेवल पे हमने इसको इंजन को अपग्रेड किया जो कि लेवल 1 है। इसके 3 लेवल्स हैं। हमने फ़र्स्ट लेवल अटैम्प्ट किया है। इसको हमने बड़े रेडिकली तरीके से हमने इसमें अपग्रेडिंग करी है। इसमें स्पेसिफिकेशन और सारी मैथडिकली जो भी इसकी रिक्वायरमेंट होती है इसको हमने पूरा किया है ताकि इन फ्यूचर कोई इसमें कंप्लेन ना हो। सो ये लेवल 1 है इंजन अपग्रेड का। हमारे पास एक प्रोजेक्ट आया हुआ है, वो एक्सट्रीम लेवल अपग्रेड है। इसकी भी वीडियो इंशाल्लाह इस इंजन के बाद आएगी। और इंजन बिल्कुल ही डेड था, बहुत ही ज़्यादा स्लश था इसमें, और इस इंजन को हमने एक नए तरीके से अपग्रेड किया है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, होप यू लाइक। तो शुरू करते हैं। सो नाउ वी आर डिसअसेंबलिंग द इंजन। इसका इंजन खोलते हैं पूरा। और इसको पूरा दोबारा से ज़ीरो करके असेंबल करेंगे इंशाल्लाह एज सेम बिफोर। बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन है इंजन की, वेरी वर्स। और इंजन की कंडीशन बहुत ही बुरी है, वेरी बैड। तो जब हमने इंजन को डिसमेंटल किया तो उसमें हमने काफ़ी सारा स्लज देखा और इंजन की कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। कोई भी इंजन रिबिल्ड करने से पहले, मॉडिफिकेशन करने से पहले, उस पर अपग्रेड करने से पहले आपका इंजन प्रॉपरली नीट एंड क्लीन साफ़ होना चाहिए। तो इसका जो पहला प्रोसीजर है, इंजन को सही से एंड तक इसको पूरा नीट एंड क्लीन किया जाए। आधे 1 घंटे के लिए इसको छोड़ देते हैं ताकि थोड़ा नरम हो जाए। सो ये इसका स्लज उतर रहा है, एज यू कैन सी इट्स वर्क्स। जब तक ये नरम होगा हम उसको साफ करते हैं। सो अभी ये कुछ हद तक साफ़ हो गया सारा। ये ब्लैक कलर होगा ऊपर, और ये जो स्लज है ये बहुत डेप्थ स्लज है। इसको अभी हम मशीनों से रिमूव करते हैं।
इसका चैम्बर हमने पूरा क्लीन कर दिया शीशे की तरह साफ। अब ये दूसरा चैम्बर है, साइड कवर इसका, इसको क्लीन करते हैं, इसको माउंट करते हैं इसके ऊपर, तो इसको क्लीन करते हैं। इंजन के पार्ट्स सारे साफ़ होने चाहिए बिल्कुल। ये ट्रांसमिशन है, हर चीज़ इसको साफ़ करते हैं। तो ये ट्रांसमिशन के पार्ट्स हैं, बिल्कुल शाइनिंग की तरह साफ हो गई। तो सबसे पहले इसका रैचेट सही करते हैं, रैचेट। अब ये इसमें आएगा, ये इसमें हैंग हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे पहले ये वॉशर आएगी, उसके बाद ये पेन आएगी, ठीक है। यहाँ पे ये आएगा इसका स्टार्ट, ठीक है। अब ये चैम्बर में लगेगा और ये ट्रांसमिशन की रॉड में, और मैं गरारियाँ धो के लेके आता हूँ। तो ये ट्रांसमिशन के बैरिंग्स, पॉकेट सील, पॉकेट कैप, ये आ गई इसकी वॉशर, ये आ गया जी इसका स्प्रिंग और रूलर। जिसके बैरिंग के ये स्टॉपर्स हैं और ये किट का सामान है, इसको वॉश करके लाते हैं। ये आ गए इसके स्टॉपर्स। ये इसकी ट्रांसमिशन, तो चैम्बर पेंट हो गया इसका और शाइनिंग फुल साफ़ हो गया इसका चैम्बर।
सामान आ गया चैम्बर का, जिसमें ट्रांसमिशन है, किक है, गियर चेंजर है, बैरिंग्स हैं। तो ये इसमें हम असेंबल करेंगे इंशाल्लाह। पहले बैरिंग प्रेस होंगे, ट्रांसमिशन लगेगी, गियर चेंजर लगेगा इंशाल्लाह। बस इसको असेंबल करते हैं। तो अभी बैरिंग लगा रहे हैं सबसे पहले इसका। प्ले लाजमी चेक करनी है लगाने के बाद, ऐसे ऐसे प्ले होनी चाहिए। तो ये ट्रांसमिशन इंस्टॉल हो गई है हमारी, गियर चेंजर भी हो गया। अभी क्रैंक इंस्टॉल करते हैं इसमें। ट्रांसमिशन का सामान फिट करेंगे, जिसमें कि हाइड्रोलिक क्लच, ऑयल पंप, एक्सप्रेस प्रेशर पेन, हाउसिंग। तो अब बात करते हैं पावर बढ़ाने की। मोस्टली लोग क्या करते हैं, इसमें स्पॉकेट चेंज कर देते हैं और कार्बोरेटर चेंज कर देते हैं, लेकिन उनको वो रिज़ल्ट नहीं मिलता जो एक्सपेक्टेड होता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि इंजन के अंदर भी पावर हो। बढ़ाने के लिए उसके लिए कंप्रेशन रेशो भी बढ़ाना पड़ता है। उसके लिए पिस्टन आपको बड़ा चाहिए और स्ट्रोक भी आपको सही चाहिए। और उसके अलावा प्लस ये कि आपको हेड के अंदर भी कुछ मॉडिफिकेशन रिक्वायर्ड है। उसमें आपको पोर्टिंग पड़ती है, उसमें इंक्रीज़ करना पड़ता है ताकि आउटलेट आपका सही होगा तो आप को पावर आपको मिल सकती है। तो इंजन पावर के लिए हमने हेड में थोड़ी मॉडिफिकेशन की है लेवल 1 की, और सिलेंडर का हमने बोर बड़ा किया। इसका जो सिलेंडर का स्टॉक बोर साइज़ है वो है 57.85, ये इसका स्टॉक बोर साइज़ है।
और हमने कर दिया 64.50 समथिंग, ये आ गया 64.85। सो अभी हेड में हमने क्या मॉडिफिकेशन की है कि होल हमने इसका इंक्रीज़ किया है, इसका ये स्टैंडर्ड है इसका। ये इंटेक है, इंटेक दिखाएं। इंटेक इसका जो है वो तकरीबन आता है जी 22, और जो इसका एग्जॉस्ट है, जो आउटलेट है, वो बहुत कम है। आउटलेट इसका 18 है, तो हमने इसका आउटलेट बड़ा कर दिया इस हेड में। इसका आउटलेट हमने कर दिया तकरीबन जितना इंटेक है उतना ही आउटलेट है, 22।
तो बात हो गई जी नीट एंड क्लीन प्रोसेस और इंजन की पावर भी बढ़ गई। तो जैसे कि कंप्रेशन आप बढ़ाएंगे तो डेफिनेटली उसकी फ्रिक्शन बढ़ेगी, उसकी हीटिंग बढ़ेगी और ऑयल टेम्परेचर हाई होगा। तो उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए इसमें हमने एडिशनली ऑयल कूलर ऐड किया ताकि ऑयल टेम्परेचर मेंटेन रहे, इंजन का हीटअप भी मेंटेन रहे, क्योंकि इसकी विंग्स इतनी स्ट्रॉन्ग इनफ नहीं है कि वो उसको ठंडा कर सकें जब हम उसका कंप्रेशन रेशो बढ़ाएंगे। तो उसको मेंटेन करने के लिए इसमें हमने ऑयल कूलर ऐड किया है। तो फाइनली इंजन माशाल्लाह हमने चेसिस में माउंट कर दिया है। इसमें एडिशनली हमने एक चीज़ पे और काम किया है, इग्निशन सिस्टम के ऊपर। सो इसका स्टॉक इग्निशन हमने रिमूव करके इसमें हमने हाई टेंशन कॉइल, रेडियम स्पार्क प्लग एंड CDI इसमें रिप्लेस किया है फॉर बेटर परफॉर्मेंस एंड बेटर इग्निशन सिस्टम। सो आपको इसकी आने वाली वीडियो में बाइक का इंजन भी हम स्टार्ट करेंगे, इसका कंप्रेशन भी चेक कराएंगे, ऑयल कूलिंग की टेस्टिंग वगैरह सब कुछ बाइक कंप्लीट होने के बाद होगी। सो गेट रेडी फॉर द नेक्स्ट वीडियो। होप यू लाइक आवर वीडियो, कीप सब्सक्राइब आवर चैनल। ओवर एंड आउट।